आज तो मैंने अपने सब्सक्राइबर को 2 फैंसी कबूतरे ही दे दी। तो भाई लोग आज सुबह सुबह जब मैं अपनी सारी कबूतरों को दाना पानी डाल रहा था तभी मुझसे मिलने मेरे कुछ सब्सक्राइबर आ गए जो कि कह रहे थे भाई मुझे अपनी सारी कबूतरे दिखा दो और ये कह रहे थे भाई मुझे कुछ कबूतरे भी चाहिए। तो सबसे पहले मैंने इनको सारी कबूतरे दिखा दी और मैंने इनसे कहा ये 3 कबूतरों में से जो कबूतरे तुमको अच्छी लगे वो ले लो। तो इनको 3 कबूतरों में से 2 कबूतरे पसंद आ रही थी। एक तो ये प्योर व्हाइट चुरकी वाली कबूतर और दूसरा ये पैरों में बाल वाला उड़ान वाला कबूतर। तो दोनों ही कबूतर मैंने इनको पकड़ कर दे दिया।